બેટ દ્વારકા બાદ દ્વારકામાં આજથી સુધી ડિમોલેશનની કાર્યવાહી શરૂ કરવામાં આવી છે તંત્ર દ્વારા બેટ દ્વારકા યાત્રાધામમાં અગિયાર જાન્યુઆરીથી શરૂ કરવામાં આવેલ મેગા ડિમોલેશન સાત દિવસ સુધી ચાલ્યું હતું જેમાં કુલ ત્રણસો અઠ્ઠાણું સ્થળો પર ગેરકાયદેસર દબાણ હટાવવામાં આવ્યા છે દ્વારકાના રુક્ષમણી મંદિર સામે સરકારી જગ્યા પર ધાર્મિક દબાણ કરવામાં આવ્યું હતું તેના પર બુલડોઝરની કાર્યવાહી કરવામાં આવી છે પોલીસ દ્વારા ચુસ્ત બંદોબસ્ત ગોઠવવામાં આવ્યો છે ये खारा तालाब है जो द्वारका में स्थित है ये तकरीबन 21 लाख क्यूबिक मीटर का पानी इसके अंदर है और पानी की डेक्ट तकरीबन साढ़े पाँच फुट है बेट द्वारका में जो भी अभी तक हमने कार्रवाई करनी थी वो कार्रवाई हो गई है इसके बाद अगर कुछ भी कार्रवाई होगी तो इसके बारे में हम आपको पहले बताएं ये धार्मिक स्थान वैसे जितने भी हैं हमारे स्टडीज के द्वारा हमें जस्ट स्ट्रक्चर्स है हम स्ट्रक्चर्स जो भी है जो इलीगल गवर्नमेंट की जमीन के ऊपर किए गए हैं उसको हम डिमोलिश कर रहे हैं ये जो द्वारका का खारा तालाव है वहां पर ये इंक्रोचमेंट काफ़ी सालों से थी यहाँ पर हमने तकरीबन एक साल पहले नोटिस दिया था और अभी कुछ दिन पहले दूसरा नोटिस दिया है फिर तो उसके बाद आज सुबह और कल शाम को हमने लोगों के साथ बैठ के यहाँ पे जन सुनवाई की है और उसके बाद ये डिसीजन लिया गया है कि यहाँ पर जो इलीगल स्ट्रक्चर है उसको तोड़ा जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अमृत टू स्कीम जो है जो वाटर रिजूनवेशन की तरफ काफ़ी कार्रवाई करती है उस स्कीम के अंदर इस एरिया का इस्तेमाल होना है जिससे कि द्वारका के लोगों को पीने का पानी और साफ पानी जो सेग्रीगेट किया जाता है उसका अच्छी तरह से इस्तेमाल करने का फ़ायदा आने वाले कुछ टाइम में होगा अभी जो है हमारी स्टडी चल रही है उनका प्रोसेस और डॉक्यूमेंटेशन चल रहा है जैसे एरियाज हमारी नज़र में आ जाते हैं उसके ऊपर जो भी प्रॉपर प्रोसीजर से सरकारी कार्रवाई की जाती है उसको हम करेंगे